Before starting this course on career counseling, it is extremely important to understand why you should take your career choice seriously. In this video, we will help you understand the importance of making the right career choice for yourself. So, why is your career choice so important? It is important because it determines a lot of things in your life, including number 1. Quality of life. Your career choice plays a huge role in deciding where you live, how flexible your life is, and the kinds of things you are able to do in your free time. Number 2. Identity. Ask any elder person about their career and they will tell you about it as a part of their identity. They'll say something like, "I am a journalist," instead of, "I report news." Notice how everybody asks you, "What do you want to be when you grow up?" and not, "What do you want to do when you grow up?" This shows that your career choice shapes your identity. Number 3. Impact. Every human life touches thousands of other lives in so many different ways. If you select any 60-year-old person who is about to retire, take a time machine, find him as an infant, throw that infant into trash, and then come back to the present day, you'll find that a countless number of things around you have changed. So whatever career you choose, the world will be affected by it. Anything that determines your quality of life, your identity, and the impact that you make should be taken very seriously. And that includes your career choice also. So we hope that this short video could help you understand the importance of making the right career choice. Having done that, we will now move forward to start our career counseling course. We are pretty excited and we hope you are too. So, let's begin. See you. हेलो गुड इवनिंग एवरीवन, वेलकम टू डे 25. क्वार्टर सेंचुरी हिट कर लिया हमने. वेलकम टू डे 25 ऑफ प्रोबोनोज लाइव पॉडकास्ट. फर्स्ट ऑफ ऑल वेलकम टू ऑल द ऑडियंस मेंबर्स, आदित्य, मिस्टर सेन एंड तनिषा एंड सोनू जायसवाल. एवरीबॉडी वेलकम. आज का पॉडकास्ट थोड़ा डिफरेंट होने वाला है. फर्स्टली व्हाई, बिकॉज यूजुअली एज यू सी हर रोज हम लोग एक नया इंडस्ट्री एक्सपर्ट्स या फिर जो जिन लोगों का 20-30 साल जितना हमारा उम्र नहीं है उतना उनका एक्सपीरियंस है वैसे एक्सपर्ट्स को लाते थे. तो आज थोड़ा कहानी में ट्विस्ट है. टुडे वी हैव स्टूडेंट्स ऑफ प्रो बनो हु हैव बीन एसोसिएटेड विद अस फॉर अ लॉन्ग टाइम. तो आज उनको लाया है ताकि उनका लाइफ स्टोरी जानने के लिए, यू नो, हम जितना भी एक्सपर्ट बन के अपना यू नो ज्ञान दे सकते हैं, लेकिन एक स्टूडेंट का पॉइंट ऑफ व्यू समझना भी है बहुत इंपॉर्टेंट है, विच इज़ एग्जैक्टली वाई वी हैव तनिषा पंडित विद अस एंड ऑल्सो सोनू जायसवाल. आदित्य शिवहरे हमें ज्वाइन करने वाले थे बट वेदर का इश्यूज़ की वजह से अभी हो नहीं पाया. वी होप बीच में ज्वाइन कर पाएंगे. सो फर्स्टली मैं इंट्रोडक्शन देने के बदले आई थिंक आदित्य हैज़ बीन यू नो पर्सनली वर्किंग विद देम, एसोसिएटेड विद देम. तो आदित्य वुड डू यू नो ग्रेटर जस्टिस उनके इंट्रोडक्शन देने में. ओवर टू यू आदित्य. Thank you so much, Samant. First of all, hello to the audience, hello to Samant, hello to Mr. Sen, and most importantly, hello to our three guests. Aditya is joining right now, so I'm not sure whether he'll be able to join in full flow or not, but hello to Tanisha, Sonu, and Aditya. Hello, sir. So, thank you so much for joining in. Hi, Aditya. Mute kar do apne aap ko. Because otherwise, background noise aa jayegi. So, thank you so much, guys. And आज अगर कोई टेक इश्यू आए तो प्लीज लेट अस नो, वी विल ट्राई टू रिजॉल्व इट एज सून एज पॉसिबल. एंड विद दैट डिस्क्लेमर आई वुड लाइक टू इंट्रोड्यूस फर्स्ट ऑफ ऑल तनिषा. तनिषा के साथ हमारी बात बहुत रिसेंटली शुरू हुई है, सो यू नो प्रोबब्ली 2 months अगो. और तनिषा इज अ वेरी मोटिवेटेड स्टूडेंट, शी इज जस्ट इन कॉलेज राइट नाउ. आई थिंक फर्स्ट ईयर जस्ट उसका खत्म होने वाला होगा अभी या हो गया होगा, आई एम नॉट श्योर. एंड शी इज स्टिल यू नो जस्ट इन फर्स्ट ईयर, शी इज ऑलरेडी परस्यूइंग हर ओन सोशल वेंचर. प्लस वो स्कूल के वक्त से ही बहुत सारा सोशल वर्क करते आ रही है. सो क्या है वो सोशल वर्क हमें थोड़ा और जानने को मिलेगा आफ्टर द फर्स्ट क्वेश्चन ऑफ फर्स्ट टू हर. सोनू हमारे आईटीआई के स्टूडेंट है, आईटीआई फरीदाबाद. ही इज इन फिटर ट्रेड और ये भी बहुत मोटिवेटेड स्टूडेंट है हमारे साथ. ये थोड़ा लंबे टाइम से जुड़े हुए हैं और
बहुत ही मल्टी टैलेंटेड है, ही हैज परस्यूड मार्शल आर्ट, जो मेरे को बहुत बाद में पता चला बिकॉज मैं इनसे मोस्टली क्लास के सेटिंग में मिलता था. एंड ही ऑल्सो हैज अ ग्रेट एक्यूमेंट फॉर बिजनेस एंड सोशल वर्क, तो ये भी अपने फील्ड में सोशल वर्क करते आ रहे हैं. एंड अलॉन्ग विद देम वी हैव आदित्य हु इज अ स्कूल स्टूडेंट, और आदित्य भी हमारे साथ काफी टाइम से जुड़े हुए हैं. आदित्य शिव हरे, इनका काफी मीडिया में कवरेज भी हुआ आई थिंक एज द इन्वेंटर ऑफ अ वायरलेस इलेक्ट्रिसिटी मॉडल, तो बहुत इंटरेस्टिंग काम कर रहे थे तीनों. एंड आई एम प्रीटी श्योर वी विल ऑल गेट टू लर्न अ लॉट फ्रॉम देम. अबे जूम में माइक कौन सा, ये राइट, सो आई वुड लाइक टू इंट्रोड्यूस तनीषा फर्स्ट. तनीषा, वुड यू लाइक टू एड्रेस द ऑडियंस एंड इंट्रोड्यूस योरसेल्फ इन योर ओन वर्ड्स? Well, I am in I'm studying in Geronimo College, Ted University, and I've been working for awareing the rural women about menstrual health management and giving them the reason to use sanitary pads. So I have been working in this field since my 10th standard. And recently we have registered our organization because we are at the moment where we are supposed to get it registered. Well, and I have been working with a team of around 10 to 12 people who are of my age itself, and they are also motivated like me, and I am glad to be a part of the team which is working so with so much of motivation for my cause and stood up with me to take up a stand. That's it. Thank you so much, Tanisha, for your introduction. So, आपको ये inspiration कहाँ से आया? You know, to work with women empowerment, to work with social issues which are pertaining in the society. That too from such a young age. आपको बाहर खेलने और computer games खेलने में ज़्यादा interest नहीं है? Obviously, क्योंकि मैं बहुत ज़्यादा involved हूँ social work में, तो I never thought of wasting my time. Obviously, not wasting my time, but utilizing it in this way rather than serving. I chose to serve the society. And inspiration की बात करें तो I would like to tell you one instance of my life. When I was a kid, maybe a fifth or sixth standard, when I started menstruating, and the first thing when I told this about to my mother was that you should not tell it to anybody, any male, especially father, and I was having a lot of male friends, so do not tell anything to them. This was the first thing jo unne mujhe kahi. Then I said okay, main maan gayi, and then my younger sister started menstruating after 2 to 3 years. Then my mother told her the same thing, उन्होंने वही बात बताई, and then my sister raised the question कि पापा को बता, मतलब पापा से छुपाने वाली क्या बात है ये, I don't know. So I realized that even after living in urban area, city में रहने के बाद भी अच्छी education मिल रही है, उसके बाद भी we are doing such things, काफी सारी problems हैं जो we are hiding अपने father से. So there are a lot of women like me जिनको ऐसा लगता है कि we should take a stand, and there are a lot of youngsters जिन्हें लगा कि yes we should take a stand. We got together, we formed a group, and then we started working. Rural areas में बहुत ज़्यादा बुरी condition है. They don't even talk about using a sanitary pad, which is really very bad. And वो अपनी health को बहुत ज़्यादा ख़राब करते हैं. Obviously बहुत सारी movies, बहुत सारे videos देखे, then I realized कि मुझे सच में इस field में काम करने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है. Although बहुत सारी organizations हैं, but हर organization हर जगह नहीं reach out कर सकती, so मैं उनका help कर रही हूँ कि वो मेरे साथ, मतलब वो भी अपने जैसे मुझे inspire करते रहें, और मैं उनकी तरह हर village जाऊँ, हर urban slum जाऊँ और वहाँ लोगों को aware करूँ. बहुत ही अच्छा काम कर रहे हो आप तनीषा, and I'm sure जो audience members देख रहे हैं वो भी काफी inspired feel कर रहे हैं. आज का हमारा मेन एम ही ये था आप सबको बुलाने का कि आप, अगर आप लोग अभी कर सकते हो तो हम लोग अभी क्यों नहीं कर सकते, राइट? क्योंकि हम अब तक ऐसा करते आए हैं कि हमने सीनियर लोगों को बुलाया है, ऑब्वियसली दे हैव अकम्प्लिश्ड अ लॉट इन देयर फील्ड्स, बट कहीं ना कहीं हम कभी कभी
स्लैक कर जाते हैं थोड़ा अपने काम में, तो बहुत जरूरी है कि आप जैसे लोगों से मोटिवेशन ले और हम भी अपनी लाइफ में आगे बढ़े. और या सो आदित्य, आर यू हियर? अगर अपना माइक्रोफोन अनम्यूट करके एक बार सबको हाई कर सकते हो तो चलो ठीक है, विल वेट फॉर इट टिल देन. सोनू कैसे हो? फाइन सर. ग्रेट. सो सोनू, अपने आपको इंट्रोड्यूस करना चाहोगे और ऑडियंस के साथ थोड़ा इंटरेक्ट करना कि आप कौन हो, आपने अभी तक क्या किया है और आपका आगे का सपना क्या है? गुड इवनिंग एवरीबॉडी. हाय, आई एम सोनू जायसवाल एंड आई एम अ स्टूडेंट ऑफ गवर्नमेंट आईटीआई फरीदाबाद एंड I am player of martial art taekwondo, national gold medalist and international bronze medal. And now I am running. I think the audio got stuck, right? हाँ guys, आज जो भी audience members हैं, आज थोड़ा आपको bear करना पड़ेगा. Samant, you are also muted if you are saying something. Haan, guys, I was muted in the call. तो आज जितने भी technical issues होंगे, audience को bear करना पड़ेगा, क्योंकि बाहर सबके जगह पे Mr. Sin is in Hyderabad, even says there is like तूफान का माहौल चल रहा है वहाँ पे. So any kind of issues आज एक दिन के लिए you have to bear with us. We'll try to get things fixed. You know, your patience के अलावा there's nothing much we can do. So all I ask in return is little bit for patience. Right. So before asking Sonu and Aditya, because I think their audio is also stuck. So Tanisha, अगर मैं आपसे पूछूं कि प्रो बनो के साथ आपको जुड़ने का मौका कैसे मिला? मैं एक यूनिवर्सिटी है जहाँ पर काफी सारे स्टार्टअप्स को एनकरेज करते हैं एंड वन ऑफ माय फ्रेंड इज आल्सो वर्किंग विद देम. उनका खुद का स्टार्टअप है आकाश. एंड आकाश टोल्ड मी अबाउट योर कंपनी एंड ही टोल्ड मी कि अगर आपको कोई प्रॉब्लम है एंड इफ यू हैव एनी क्वेरीज रिलेटेड टू व्हाट यू आर सपोज्ड टू डू इन फ्यूचर या आपको क्या करना है, देन यू कैन श्योरली टॉक टू देम. देन आई गॉट आदित्य बोसर नंबर एंड देन वी हैड अ चैट. दिस वे आई गॉट टू नो अबाउट योर ऑर्गेनाइजेशन. And guys, since then I think we have been talking quite a bit. And Tanisha ka mostly hamesha uska aim rehta hai related to social work. So she will never ask, you know, about ki you know basic issues, their life personal issues. So Tanisha, kabhi kabhi aapko aisa nahi lagta ki aapka bachpan, kyunki ye hota hai ki agar aap bahut bachpan se koi cheez start kar do, to aapko lagne lagta hai ki yaar maine bachpan to jiya hi nahi. Is that the case, ya fir aapne full ke jiya hai and you are managing very well? I'm managing very well because since my sixth standard, my physical activities, sports, in some way, very involved. See, in ninth standard, I played football. Khela hai school ke liye cluster zone, West Zone, CBSE, and mujhe aisa kahi feel nahi hua that I never enjoyed it till my 10th standard. I apne friends ke saath abhi colony mein bhi khelti thi, and I cheezon ko bahut zyada balance karke rakhti thi ki pata hai mujhe ki agar main koi bhi kaam kar rahi hu, then I should do it with full of my heart. मतलब मुझे ऐसा नहीं लगना चाहिए कि मैं कोई चीज पीछे छोड़ रही हूँ. अगर मैं किसी चीज में इन्वॉल्व हुई तो फिर अच्छे से हुई, वरना नहीं हुई. और आपका आगे का सपना क्या है? मतलब अभी रितवा के साथ या अपने करियर के साथ क्या करना चाहते हो आगे जाकर? वेल, अभी क्योंकि ऑर्गेनाइजेशन रजिस्टर कर लिया है तो उसमें बहुत ज्यादा देर से काम करना है ऑब्वियसली, बट आगे चल के मुझे ऐसा लगता है कि टू ब्रिंग अ चेंज यू शुड हैव सम पावर इन योर हैंड्स. So I am going to give the civil services examination. Let's see. Right. Or civil services? Why? Civil services is because it is a big platform from where you can serve people. बहुत ज़्यादा amount में लोगों से contacts होंगे and बहुत ज़्यादा support मिल सकता है. मेरे back पे बहुत strong लोग रहेंगे, influential people रहेंगे जो मुझे कभी अगर कभी problem face करनी पड़ी then they will be there. तो civil services is a nice option. Right. So while we wait for Aditya and Sonu to connect back, I would like to invite Mr. Sen to ask some questions. And Mr. Sen, आज थोड़ा हिंदी में. नमस्कार, welcome to the show.
अच्छा अनीशा, आपने तो बहुत छोटा उम्र में बहुत कुछ अकम्प्लिश कर लिया, एंड दिस ऑल स्टार्टेड एक पर्सनल स्टोरी से, पर्सनल स्टोरी से आपकी ये जर्नी स्टार्ट हो गया, एंड अभी जो आप आगे जो जा रहे हैं इन फ्यूचर, आपका क्या प्लान है या नहीं है? व्हाट प्लान? आई मीन सिविल सर्विस इज अ गुड प्लान, लेकिन सिविल सर्विसेज में बहुत कुछ होता है, IAS होता है, IPS, IFS, IRS, बहुत सारे सर्विसेज हो रहा है, आपका क्या, विच इज द वन यू वांट टू पिक एंड व्हाई? I would love to be an IPS officer because my father is himself in police, और उनसे बहुत ज़्यादा inspire होती हूँ, मतलब वो खुद बहुत खुश होंगे कि मैं उनसे कभी किसी senior post पे उन्हीं के department में होंगी, and then for sure क्योंकि पुलिस एक ऐसी जॉब होती है जिसमें हम selflessly काम करते हैं, जैसे अभी COVID-19 है तो सबसे ज्यादा जो लोग हैं डॉक्टर्स के अलावा पुलिस ही है जो काम कर रही है, सो उन्हें बहुत ज्यादा चांसेस मिलते हैं टू सर्व द नेशन एंड सोसाइटी, तो मुझे ऐसा लगता है कि इस पोस्ट से मुझे भी बहुत अच्छा चांस मिलेगा कि मैं लोगों को सर्व कर सकूं। ब्रिलियंट। और आपका क्या ख्याल है कि जब आप सपोज गेट इनटू आईपीएस, एंड आई एम श्योर आपको आईपीएस मिल ही जाएगा, थैंक यू, मिल जाने के बाद आपका जो ये सोशल वर्क है, which is I think a brilliant endeavor, तो आपका इरादा है ये चालू रखने का, and additionally दूसरा social work भी इसके साथ शामिल करके आगे, आपका कुछ plan है उसके बारे में? Sir obviously है, क्योंकि मैंने पहले भी mention किया कि मैं school time से चीजों को बहुत ज़्यादा अच्छे से balance करके रखना जानती हूँ, तो मुझे ऐसा लगता है कि अगर मैं आगे जाकर ये जॉब परस्यू करती भी हूँ तो ये ऑर्गेनाइजेशन वाज माय ड्रीम, मैंने बहुत ज़्यादा सोचा, 4 साल काम किया, फिर बहुत ज़्यादा काउंसलिंग करी, आदित्य सर को कॉल किया, उनसे बात करी, सब कुछ कंसल्ट करने के बाद आई रियलाइज कि हाँ अब देयर इज अ नीड कि मैं अपनी ऑर्गेनाइजेशन रजिस्टर कर लूँ, सो मैंने बहुत ज़्यादा एफर्ट्स डाले हैं, तो ऑब्वियसली इस ऑर्गेनाइजेशन की बहुत वैल्यू है मेरी लाइफ में, और मैं हमेशा ये मेरी प्राइमरी मतलब मेरा हमेशा से एक वो रहेगा कि हाँ मुझे इसके लिए सबसे ज्यादा काम करना है और अपने लिए हमेशा उससे कम, वो मेरा बिल्कुल प्राइमरी फोकस रहेगा, तो ऑब्वियसली मैं आगे भी इस ऑर्गेनाइजेशन को बढ़ाऊंगी, देयर आर लॉट ऑफ थिंग्स जो हम इस फील्ड में कर सकते हैं, नॉट ओनली मेंस्ट्रुअल हाइजीन, हेल्थ वगैरह, विमेन की हेल्थ एंड ऑल, तो बहुत सारा स्कोप है इस चीज में काम करने के लिए, मतलब स्कोप एज इन की बहुत सारी चीजें हैं जो हम इसमें काम कर सकते हैं, so I would love कि मैं आगे continue करूँ, and I'll surely do that. Yes, I mean your cause, आपने जो चीज़ में काम कर रहे हैं on women empowerment, women health, ये India में बहुत बहुत कम है, we need to do it. Yes. And आपके साथ आपका जो team है, आपका आपने बताया 10-12 team है, आपका team के बारे में कुछ बताइए आप, and how एक साथ आप सब काम करते हैं? वेल सर, मेरी टीम में जो रजिस्टर्ड होने के बाद वही लोग कंटिन्यू कर रहे हैं जिन्होंने मेरे साथ पहले भी काम किया था, और उसके अलावा भी बहुत सारे ऐसे बच्चे जो अपने खुद, जब मैं 12th के एग्जाम दे रही थी उसके तुरंत बाद वी स्टार्टेड बहुत ज्यादा डेस्परेटली काम करना, हम लोग रूरल विजिट करने लगे, एंड कोई 10th स्टैंडर्ड का बच्चा अगर कोई रूरल विजिट पे जाता है तो बहुत ज्यादा क्वेश्चनेबल होता है, और उसमें मेजोरिटी गर्ल्स की थी, तो ऑब्वियसली उन्हें बहुत प्रॉब्लम फेस करनी पड़ी, तो वो भी बहुत ज्यादा फोकस्ड और डिटरमाइंड मोटिवेटेड थे, तभी वो मेरे साथ आगे आए अपनी फैमिली वालों के सामने, उन लोगों ने स्टैंड लिया इस कॉज के लिए, एंड फिर उन लोगों ने हमारा साथ दिया, तो मेजॉरिटी हमारी टीम में स्टूडेंट्स की है, ऑब्वियसली हमने 2-3 ऐसे लोग हमारे साथ जुड़े हुए हैं जो बहुत ज्यादा एक्सपीरियंस्ड हैं, और हम उनसे सीखने का हमेशा मौका मिलता रहता है. There is a lady who is 28 years old and she is teaching Bharatnatyam in Gujarat. So, वो हमारी backbone है organization की, हमें moral values और लोगों से कैसे tackle करना है, everything वो हमें सिखाती हैं. Otherwise, हम group, we are a group of students और हम सब एक साथ मिलकर काम कर रहे हैं. From all different states and cities. In fact, we have people from Uttarakhand to Gujarat and then from Madhya Pradesh, Rajasthan. Brilliant. So, आपको देखकर लगता है कि इंडिया का भविष्य इज वेरी ब्राइट. थैंक यू सर.
is very bright. Samant, could audience question, and Sonu and Aditya, are they on the right? आज लगता है सोनू और आदित्य को थोड़े टेक इश्यूज आ रहे हैं. आई थिंक वो तूफान को ब्लेम करे नेट को, बट ओवरऑल आई थिंक परसिस्ट कर जाएंगे जैसे हम बाकी सारे प्रॉब्लम्स आज तक परसिस्ट करते आए हैं थ्रू आउट दिस COVID-19. आई थिंक इट्स अ स्मॉल इशू एंड आई थिंक गाइस वी हैव बीन रिसीविंग अ लॉट ऑफ लव, सो थैंक यू फॉर ऑल दैट. आई वुड रीड आउट सम ऑफ द कमेंट्स इफ यू गिव मी द परमिशन. सो लेट मी जस्ट सी. Okay, Krishna ji says, yes, audio and video are working perfectly. Thank you so much, Krishna, for giving us feedback. Mrs. Shikha Bose, who is my mom, says it's okay. Anita ji says, no issues, keep it up. So, okay, now we have enough validation ki tech is working fine. So, we'll continue. Thank you so much. Yeah. And also, we have a few comments from, you know, well, Aditya, apne liye comments le liya, compliments ki stream is working fine. By the way, wo saapne to wahi dekh rahe hai na. Firstly, we have Krishna ji, Anita ji, Himanshu ji, Akash Singh, and then Shikha ji. Firstly, Krishna ji says, proud of you, Tanisha Pandit ma'am, keep the good work up. Thank you so much. Great. Anita ji says, great. Welcome, students. Krishna ji says, congrats for 25th podcast. So that's a decent milestone to build upon. So I guess, Aditya, over to you. You know, let's keep the conversation going. Over to you. Definitely. Thank you so much, Samant. And yeah, I was actually about to read those comments. So please don't hate me, audience. So yeah, guys, if you have any questions, please ask. And hame ye bhi bataiye ki how are you dealing with this lockdown? Because आज का आई थिंक मेन थीम यही है कि हाउ आर वी ऑल डीलिंग विद दिस लॉकडाउन एंड हाउ डू वी प्रोसीड इसके बाद हमारे करियर्स में हमारे बिजनेसेस में हाउ डू वी प्रोसीड ओवरऑल. सो तनीषा क्या प्लान है कोविड 19 के इस सिचुएशन के चलते, जो आपके पहले प्लान्स थे और जो अभी प्लान्स है, कोई चेंज आया? बहुत ज्यादा हमने बहुत सारी चीजें प्लान करके रखी थी. अभी अभी ऑर्गेनाइजेशन रजिस्टर की थी. वी वर वेरी मच एक्साइटेड कि हम सारी चीजें इम्प्लीमेंट करें, पर चीजें उल्टी हो गई एंड हम लॉकडाउन में फंस गए. तो ऑब्वियसली मेरी टीम इसे बहुत पॉजिटिव तरीके से ले रही है एंड हम लोगों ने ये मतलब वी थॉट कि हम अकेले नहीं हैं जो अंदर हैं अपने घरों में. हम अकेले शटडाउन में या लॉकडाउन में नहीं हैं, हमारे साथ पूरी दुनिया है. तो सबका टाइम रुका हुआ है. तो जैसे ही सबका टाइम वापस स्टार्ट होगा तो हमारा टाइम भी अपने आप उनके साथ ही कंटिन्यू होगा. तो हमारा कोई लॉस एज सच होना नहीं है और सबको ये चीजें समझनी चाहिए फर्स्टली. और दूसरी चीज ये कि हमारे पास बहुत ज्यादा टाइम है जहाँ हमें कोई स्ट्रेस नहीं है, कोई ओवरलोड नहीं है किसी भी काम का. तो हम उसे बहुत ही ज्यादा प्रोडक्टिव वे में यूज कर सकते हैं, सेल्फ इंट्रोस्पेक्शन कर सकते हैं, चीजों के ऊपर सोच सकते हैं जिनके बारे में हमने कभी नहीं सोचा था लेकिन हमारे दिमाग में वो कहीं ना कहीं थी. एंड माई ऑर्गेनाइजेशन इज ऑल्सो वर्किंग अपॉन समथिंग. हम लोगों ने कैंपेन स्टार्ट किया है. सो यूथ के लिए बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है कि वो सोशल मीडिया के थ्रू, क्योंकि अभी सबसे ज्यादा सोशल मीडिया चल रहा है, लोग वही यूज कर रहे हैं, इंस्टाग्राम, फेसबुक. सो यूथ को बहुत ज्यादा अपॉर्चुनिटीज हैं कि जो जिन चीजों के लिए उन्होंने कभी खुद स्टैंड नहीं लिया, वो उन चीजों के लिए स्टैंड लेकर आगे आ सकते हैं. फॉर एग्जाम्पल हमारे साथ कुछ ग्रुप है स्टूडेंट्स का, स्कूल स्टूडेंट्स का, एंड दे हैव डिसाइडेड कि हम खुद से रियूजेबल पैड्स बनाएंगे. तो वी हैड मेड अ वीडियो, उसके बाद वी आर सर्क्यूलेटिंग इट. तो लोग खुद देखकर यूजेबल पैड्स बना रहे हैं. अ लेडी हु इज 50 इयर्स ओल्ड इज आल्सो वर्किंग विद अस फॉर दिस कॉज एंड शी इज मेकिंग रियूजेबल पैड्स. सो सोशल मीडिया इज रियली ऑफ अ ग्रेट यूज फॉर द यूथ. सो पूरा टाइम काम कर रहे हो लॉकडाउन में, घर का कुछ हाउस वर्क भी कर रहे हो या फिर बोर हो रहे हो? Obviously, housework करना पड़ता है क्योंकि I am the eldest one. So yes, मैं अपनी मम्मी की help कर रही हूँ थोड़ी बहुत. उसके अलावा हमारे online classes वगैरह होते हैं तो I utilize my time in those things. और उसके अलावा काम है team के साथ. Great, great to know that. Aditya, are you still here? एक बार hello कर दो mic खोल के अगर आप हो यहाँ पे तो. ओके आई थिंक आदित्य जब भी तुम फ्री हो जाओ एंड व्हेनेवर यू कैन हियर अस हमें एक बार हेलो जरूर बोलना. आवर ऑडियंस वुड लव टू हियर फ्रॉम यू.
So, Saman, तुम क्या कर रहे हो इस लॉकडाउन के दौरान? Because I think you know, ये actually theme का question है. I think we should also put it to the audience कि आप लोग क्या कर रहे हो lockdown के time? Are you working very hard? Are you putting a bit more attention to spending your time with family? Are you doing a mixture of both? Are you doing a lot of household work? तो क्या कर रहे हो अभी lockdown के समय? इस question to the audience also comments में please लिखिए. We'll read them out. Saman, बताओ क्या कर रहे हो lockdown के time? मैं लॉकडाउन में क्या कर रहा हूँ? हाँ, लेट्स जस्ट से फर्स्टली वेरी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन लाइक मेरे पर्सपेक्टिव से. ये कैसे बताएं? ऑब्वियसली गाइस, जैसा तनीषा का इशू हुआ था, आई मीन देयर उनका बहुत सारे प्रोजेक्ट्स प्लान थे फॉर द अपकमिंग मंथ्स, तो प्रोबनो के भी बहुत सारे काम थे. मैं ऑनेस्टली बता रहा हूँ, मेरा ज़्यादा कोई सोशल लाइफ नहीं है. मैंने डिसाइड कर लिया कि काम करते हैं फुली, तो काम ही करते रहेंगे, यही मेरा सोशल लाइफ है. पर्सनल लाइफ सब कुछ प्रोबनो के साथ ही चल रहा है एज ऑफ नाउ. तो यू नो, इवन हमारे भी बहुत सारे प्रोजेक्ट्स प्लान थे फॉर द नेक्स्ट 3 मंथ्स एटलीस्ट, तो वो भी हमारे होल्ड पे है. और लकीली यू नो, लकीली हमने इमीडिएटली अडाप्ट कर लिया अपने आप को, हमने अपने आप को, हमारे टीम मेम्बर्स को, या फिर यू नो हमारे प्रोजेक्ट्स को भी, तो सारे प्रोजेक्ट्स ऑनलाइन लेके जा रहे हैं. तो फर्स्टली ऑब्वियसली जैसा आप देख ही रहे हो, वेबिनार तो चल ही रहा है. आई विल टेक क्रेडिट फॉर दिस, यानी थोड़ा वेरी हम्बल ब्रैग. वेबिनार के साथ साथ ऑब्वियसली यू नो हम लोग उद्यम के साथ जो प्रोजेक्ट कंडक्ट करने की अपकमिंग प्रोजेक्ट चल रहा है एंटरप्रेन्योरशिप का, ITI स्टूडेंट्स के साथ, स्पेसिफिकली ITI वुमेन स्टूडेंट्स के साथ, तो उनके साथ एंटरप्रेन्योरशिप का प्रोग्राम चल रहा है. एंड वी आर करेंटली इन द प्रोसेस ऑफ यू नो मेकिंग इट अ ई लर्निंग प्लेटफॉर्म, ताकि सब कुछ ऑनलाइन, सिमिलरली जैसा हमारा पॉडकास्ट चल रहा है जूम के थ्रू या स्काइप या वीडियो कॉल्स, हाउएवर इट इज़ पॉसिबल थ्रू लाइव स्ट्रीम्स, तो उसके लिए वी आर वर्किंग टूवर्ड्स बिल्डिंग अ करिकुलम दैट कैन बी अडेप्टेड टू दैट. तो उसमें बिजी है. आज सुबह ही थोड़ा इंटरेस्टिंग काम दिया है, यू नो, टू राइट डाउन स्टूडेंट कॉन्टैक्ट नंबर्स बेस्ड ऑन फोटोज, नॉट एक्सेल शीट्स. तो उसका आदित्य ने बहुत अच्छा चिपकाया मेरे पे. हाँ, मेरा तो अभी तो यही चल रहा. बिसाइड दैट ऑब्वियसली यू नो, अभी थोड़ा लकीली जो मेरे दोस्त हैं जो कि अपने काम में बिजी है, यू नो इवन दे आर एट लाइक रीजनेबली हाई पोजिशन इन द कंपनीज एज वेल, तो वो लोग भी लकीली अभी थोड़ा बात करने को टाइम मिल रहा है, थोड़ा गेम्स खेल रहे हैं हम लोग भी ऑनलाइन, और एटलीस्ट थोड़ा कॉन्वर्जेशन चल रहा है. सो आई होप एवरीबडी यू नो, जितने भी पहले आते थे कि नहीं भाई बहुत बिजी हूँ मैं, आज बात नहीं कर सकता या फिर मिल नहीं सकता, अब इसलिए मिलना तो नहीं हो पाएगा. आई होप आप अपने पुराने दोस्तों से कम बात करने का टाइम तो मिल जाए आपको. That's it for me. So Samant is a workaholic mostly, and he is also meeting a few friends. So nice to know that Samant. और हाँ, थोड़े थोड़े बोरिंग काम मैं सामंत को पकड़ाता रहता हूँ, बट उन बोरिंग काम का अल्टीमेट आउटकम बहुत सोशल आता है. सो ऐसे करके मैंने कवर कर लिया. और दोस्तों के भी कंपनी के कोई काम आ रहे हैं, मुझे भी कोई प्रोबोनो को काम आउटसोर्स करना है, तो वो भी एक्सचेंज चल रहा है एक्टिवली. तो राइट, वैसे वो इंटरनल चीज है, लेकिन कॉन्फिडेंशियल चीज है. बट ओके, कन्वर्सेशन आ गया. मैं बोल दिया. मिस्टर सेन, व्हाट आर यू डूइंग दिस लॉकडाउन? ये लॉकडाउन बहुत इंटरेस्टिंग टाइम है. तो आई एम अ मेंटर, आई ट्राई टू मेंटर, आई एम मेंटरिंग अबाउट 4 5 startups. तो अभी क्या है कि आई मीट सम ऑफ द मेंटर्स इन द मॉर्निंग वर्चुअली. और सबसे बड़ा चीज जो है, एक तो ये 6 बजे का जो वेबिनार है प्रोबेनो, इट इज एन अपॉर्चुनिटी फॉर मी टू लर्न. इट्स अ ह्यूज अपॉर्चुनिटी फॉर मी टू लर्न एंड गेट सम नॉलेज फ्रॉम ऑल द यंग पीपल. एंड द अदर थिंग इज, ये जब कोविड का ये फेज जब खत्म होगा लॉकडाउन के इमीडिएटली बाद, उसके कैसे टैकल कर सकते हैं, आई एम लर्निंग ऑन दैट, कैसे प्रिपेयर कर सकते हैं, क्या होगा आगे, कैसे वी कैन लिव आवर लाइव्स, एंड थोड़ा लॉन्ग टर्म. इमीडिएटली ये लॉकडाउन खत्म होगा तो 2-3 महीने में हम लोग क्या कर सकते हैं, और उसके बाद नेक्स्ट 1-2 साल में कैसे परिस्थिति होगा, लाइफ सेव होगा, लाइफ फर्क होगा, क्या होगा. एंड इट इज वेरी इंटरेस्टिंग, बट आई थिंक द मोस्ट इंटरेस्टिंग थिंग इज थ्रू योर फोरम
I have come across 25 different people, including today. And for me, it's a pleasure and a privilege and an honor to meet all of you and learn from all of you. So I am having a great time. आई थिंक ये वेबिनार हम सभी की जिंदगी का बहुत बड़ा हिस्सा बन चुका है. इवन आई एम एंजॉयिंग इट अ लॉट. और मैं हमेशा थोड़ा कंप्लेन करता था कि जब से यू नो एंटरप्रेन्योरियल फील्ड में फुल टाइम घुसा हूँ, पढ़ाई मेरी थोड़ी बंद हो गई है. कि द वे आई यूज्ड टू रीड अ लॉट ऑफ बुक्स, अ लॉट ऑफ ऑनलाइन कोर्सेज आई यूज्ड टू डू, वो थोड़ा कम हो गया. अब ये पॉडकास्ट के चलते इतने इंटरेस्टिंग इंटरेस्टिंग गेस्ट आ रहे हैं. तनीषा आज है, आदित्य होने वाले थे बट आदित्य का म्यूट. गाइस मैं यू नो हेलो हेलो सो या इधर अच्छा एक और चीज, अभी हमारे कुछ कुछ ऑडियंस मेंबर्स ने भी कमेंट किया. गाइस गाइस सो सॉरी, आई थिंक मेरे एंड पे फिर से कोई नेट इशू आया था. तूफान का जादू है. सो एक बार रिब्यूट हुआ था. सो आदित्य इफ यू कैन रिपीट व्हाट यू जस्ट सेड फॉर द लास्ट 1 मिनट. श्योर श्योर. फर्स्ट ऑफ ऑल ऑडियंस सॉरी फॉर द माइनर इनकन्वीनियंस, ये बीच बीच में आते रहेंगे, वी विल कीप फाइटिंग थ्रू देम. सो मैं क्या कह रहा था कि ये जो पॉडकास्ट है ये मेरे लिए एक ऑनलाइन कोर्स की तरह है. तो मेरी जिंदगी का बहुत इंपॉर्टेंट हिस्सा बन चुका है अभी. एवरी डे एट 6 पीएम आई एम हियर एंड आई कीप लर्निंग अ लॉट फ्रॉम ऑल द अमेजिंग गेस्ट्स दैट कम ऑन बोर्ड. सो अभी आज तनीषा से सीख रहा हूं मैं. इससे पहले 24 अलग अलग गेस्ट से सीखा हूं. मिस्टर सेन हैज बीन वन ऑफ देम एंड आई एम स्टिल लर्निंग अ लॉट फ्रॉम हिम. सो इट हैज बीन अ ग्रेट थिंग. आई थिंक ये सबसे इंपॉर्टेंट मेरी लाइफ का हिस्सा है ड्यूरिंग दिस लॉकडाउन. और इसके अलावा आई एम ऑल्सो लर्निंग अ लॉट बाय वर्किंग विच आई यूजली डू. तो अभी काम का लोड थोड़ा ज्यादा बढ़ रहा है बिकॉज इतने सारे टीममेट्स हैं, सब अलग अलग जगह पे हैं, सबके अपने अपने टेक इश्यूज आ रहे हैं, सबका अपना अपना हाउसवर्क का शेड्यूल है. कोई सुबह जल्दी उठ रहा है, कोई देर से उठ रहा है. सो उसके साथ मैनेज करने में मजा आ रहा है. आई एम लर्निंग अ लॉट एंड वी आर लुकिंग टू मेक वेव्स एज सामंत इज सेइंग. हम कुछ कुछ ऑनलाइन प्रोग्राम स्टार्ट करने वाले हैं थ्रू करियर गाइडेंस फॉर एंटरप्रेन्योरशिप फॉर आईटीआई स्टूडेंट्स. सो या ऑल ऑफ दीज आर अमेजिंग थिंग्स कमिंग अप एंड आई एम रियली एक्साइटेड. एक्चुअली एक आदित्य का कन्वर्सेशन अगर मैं पब्लिक कर दूं तो यू नो आफ्टर द फर्स्ट वीक आदित्य सेड यू नो पॉडकास्ट थोड़े लाइक मेरे दिन के 2 घंटे खा रहे हैं, इन दैट टाइम आई कैन मे बी मेक सम कॉल्स और समथिंग. तो कॉन्वर्जेशन इतने इंटरेस्टिंग जा रहे थे. लाइक ऑब्वियसली मिस्टर सेन, तनीषा एंड ऑल द गेस्ट वी हैड फॉर द लास्ट 20+25 डेज. तो कॉन्वर्जेशन इतना अच्छे जा रहे थे. तो आदित्य सेड यू नो स्क्रू द कॉल्स, लाइक वॉट एवर बिजनेस अपॉर्चुनिटीज वी लूज आई डोंट केयर, आई एम गोना स्टे हियर एंड लर्न फर्स्ट हैंड. लाइक मुझे देखना. फाइनली आदित्य स्टॉप्ड लुकिंग एट नंबर्स. Right, so guys, would like to read a few audience comments. Samant, yeah. If you give me the opportunity. Okay, I was going to take it up. Okay, continue. Thank you so much. मेरे को है यही मेरा सपना है, I think Samant का काम छीन लेना. So, Pragya says, Tanisha, I absolutely admire your zeal and efforts. The issue you're tackling is very real. Hello, sir. Hello, Aditya, are you here? Yes, sir. ग्रेट, आदित्य इज हियर. सो आदित्य एक क्वेश्चन पढ़ता हूँ तनीषा के लिए, तब तक तुम अपना म्यूट कर लो और फिर तुम्हारा इंट्रोडक्शन करेंगे. ओके सर. थैंक यू. और रहना इस बार, ठीक है, भागना मत कहीं. राइट. सो या आई विल रीड प्रज्ञा'स क्वेश्चन अगेन. रियली सॉरी तनीषा, आई एब्सोल्युटली एडमायर योर ज़ील्स एंड एफर्ट्स. द इशू यू आर टैकलिंग इज वेरी रियल. डिड यू फेस एनी रेजिस्टेंस व्हाइल डायरेक्टली टॉकिंग एंड वर्किंग विद वुमेन इन रूरल इंडिया? How are you tackling that? How did you work on convincing them? Tanisha. Okay. So, it's not about talking only about menstrual health. Har kisi cause ke liye, when we go and we come up with something, to hume resistance hota hai. We face resistance. So, main jab first time, maine rural area se nahi start kiya tha, and I started it from urban slums. Kyunki I was just in 10th standard and I was not big enough for my parents to go and visit such area.
सो मैंने अर्बन स्लम से स्टार्ट किया एंड देयर व्हाट आई फेल्ट वाज वुमेन आर नॉट एट ऑल इंटरेस्टेड टू टॉक टू अबाउट टॉक टू यू अबाउट सच थिंग्स. फिर उनको बहुत ज्यादा कन्विंस किया. देन व्हाट आई स्टार्टेड डूइंग वाज टू टारगेट द वुमेन जो सबसे ज्यादा इन्फ्लुएंशियल हैं, जिनकी सारी बातें सुनी जाती हैं. देन हम उन्हें पूरी अपनी प्रॉब्लम्स बताते थे और हम इसलिए आए हैं, हम ये करने वाले हैं. देन हम उनको टेम्पटेशन देते थे कि अगर आपने अच्छे से हमें रिवर्ट किया या आपने अच्छे से आकर अपना ग्रुप बनाकर हमारे साथ कोऑपरेट किया तो हम आपको बदले में फ्री हेल्थ चेकअप्स कराएंगे, जो हम फॉर श्योर कराते थे. तो फ्री हेल्थ चेकअप्स कहीं ना कहीं एक टेम्पटेशन थी विमेन के लिए कि वो आगे आके हमारी बातें सुनते थे. व्हेन वी टॉक अबाउट रूरल एरियाज, तो रूरल एरियाज में बहुत ज्यादा कोई इशू नहीं था क्योंकि मैंने अभी तक सिर्फ एमपी के विलेजेस में काम किया है. अब हम गुजरात बिहार टारगेट करेंगे. तो एमपी के विलेजेस में आई रियलाइज कि विमेन बहुत ज्यादा इंटरेक्टिव हैं और वो सच में चाहती हैं कि उनके जो इश्यूज हैं जो वो किसी से शेयर नहीं करती, बाहर से लोग आए और शेयर करें. और ऑब्वियसली कि अगर कोई सिटी से कोई रूरल एरिया विजिट करता है या कोई विलेज विजिट करता है तो वो उनके लिए बहुत बड़ी चीज हो जाती है. वो बहुत ज्यादा अच्छे से उन चीजों को वेलकम करते हैं एंड वो चाहते हैं कि वो अपनी प्रॉब्लम शेयर करें. और उन्होंने बहुत ज्यादा अच्छे से अपनी प्रॉब्लम हमसे शेयर करी थी जिनके हमने सोल्यूशन दिए थे. तो रेजिस्टेंस एज सच इतना नहीं हुआ था. अर्बन स्लम्स में हमको प्रॉब्लम फेस करनी पड़ी थी क्योंकि दे फील दे आर वेरी स्मार्ट बट एंड दे आर नॉट एट ऑल इंटरेस्टेड कि वो इन सब चीजों में अपना टाइम वेस्ट करें. तो हमें उन्हें थोड़ा कन्विंस करने में प्रॉब्लम हुआ बट रूरल वुमेन आर वेरी वेरी गुड विद इंटरैक्टिंग पीपल. राइट, थैंक यू सो मच तनीषा फॉर योर आंसर एंड आई होप प्रज्ञा दैट आंसर योर क्वेश्चन. आदित्य जस्ट आई वांट टू रीड अ फ्यू कमेंट्स. यू नो क्वेश्चन पूछा था फिर यू आर नॉट रीडिंग कमेंट्स. सो फर्स्टली अनिता जी सेज द क्वेश्चन वॉज आप इस लॉकडाउन में क्या कर रहे हो घर पे बैठे. तो अनिता जी का कॉमेंट था आई एम टीचिंग माई हस्बैंड कुकिंग. तो ये तो मैं बिल्कुल बोलूँगा वॉट एवर योर करियर इज वॉट एवर यू डू इन लाइफ, कोई भी इंडस्ट्री में काम कर रहे हो, कुकिंग हर किसी को आना चाहिए. आदमी हो औरत हो कोई जैसा भी हो सब सबको आना ही चाहिए क्योंकि डू यू कुक? यस सर, एवरी डे, एब्सोल्युटली. I am feeling guilty now, but anyway. I am past guilty. हाँ, एक और चीज, मैगी इज डेफिनेटली नॉट कंसिडर्ड कुकिंग. सो लेट मी पुट दैट अप देयर. ग्रेट, वन मोर फ्यू मोर कॉमेंट्स वी हैव. कृष्णा जी सेज आई एम लर्निंग अ लॉट थ्रू प्रो बोनो पॉडकास्ट वेबिनार, दे आर रियली यूजफुल फॉर प्रोवाइडिंग द प्रैक्टिकल गाइडेंस. थैंक यू कृष्णा जी एंड ऑल्सो थैंक यू फॉर हैंगिंग आउट विद अस. And Anita ji says, I'm learning a lot connecting with great people through Pro Bono. Thanks for that. And learning how we were going wrong with nature, so we need to change ourselves for Earth. Yeah, very, you know, very aptly put insight there. And of course, Pushkar Das says, nice wobbler, Saman. Thank you. And Dr. Rohit Kaul is also in the chat. Surbhi Raninga says, good going, Tanisha Pandit. With heart emoji. Hey, over to you, Aditya. Aditya Shivare, are you here with us? I think kisi ka speaker on, usse mute kar lena padega. Aditya, awaaz aa rahi hai meri? Hello, sir. हेलो आदित्य, कैसे हो? बोलो कुछ. चलो हम मूव ऑन करते हैं, कोई बात नहीं. सो गाइस, आई थिंक आई वुड लाइक टू रीड अनदर क्वेश्चन टू तनीषा. मीनवाइल आदित्य शिवहरे फिगर्स आउट हिज इंटरनेट. हाँ, हेलो आदित्य. राइट आदित्य, थोड़ा सा इशू आ रहा है आई थिंक ऑडियो में. हाँ, हेलो, कैन यू हियर अस? यस सर, यस सर, यू कैन हियर अस. राइट, सो गाइस, हियर इज आदित्य शिवहरे. बहुत देर से इसको कॉल पे लाने की कोशिश कर रहे हैं. दिस गाय इज एन अमेजिंग पर्सन. सो इसको इंट्रोड्यूस कर देता हूँ मैं एंड इफ प्रोबेबली आदित्य कैन देन एड्रेस द ऑडियंस एंड टेल अ बिट मोर अबाउट हिमसेल्फ. सो ये 11th क्लास का स्टूडेंट है करेंटली. Is
Because I think Aditya's network is messed up now. So it's we are coming a full circle. Aditya is talking about connections or Aditya khai gaya. So we'll just wait for Aditya to come. You mean Mr. Bose? Yeah. Yeah, okay. I'll have to make that distinction just, for today. I just want to react to Anita ji ka jo comment tha. We are playing with the environment and all. So aage, life is going to be very focused on health, safety and environment. Exactly. ये तीनों चीज एकदम बहुत जरूरी होगा हम लोग के जिंदगी में और ये तीन चीज हम लोग अभी तक जिंदगी में ध्यान नहीं दिया we haven't thought about it we take it for granted ये हेल्थ है सेफ्टी भी है एनवायरनमेंट भी है बट अभी जो होगा आगे जाने में वी विल टेक अ लॉट ऑफ केयर ऑन दिस एंड पीपल हु आर लाइक तनीषा स्टार्टिंग देयर लाइव्स नाउ They will shape the future. They will shape the world. The people who are 6 to 7 years younger to her, they will know a new world. They will not know the world jo hum log ne dekha. This is going to be the biggest change. And when people who are going to get born now, jo abhi janmenge, un log ke liye ek, this is going to be a story. ये COVID-19 बोल के कुछ हुआ था आदमी लोग घर में बैठा था यू नो ऑल दैट सॉर्ट ऑफ थिंग इज गोइंग टू बी अ स्टोरी बट एक चीज तो एकदम सही है कि पीपल ऑफ तनीषा'स एज ग्रुप एंड बिलो मे बी अ कपल ऑफ इयर्स एल्डर आल्सो दे आर गोइंग टू बी वेरी वेरी कॉन्शियस अबाउट हेल्थ सेफ्टी एंड एनवायरमेंट दैट्स माय रिएक्शन टू व्हाट Yes, thank you, Mr. Sen. You know, I guess this would be a conversation similar to what we have now, us as, you know, part of the generation after the World War II, like the way we talk about the Black Plague or the Spanish Flu, in the future they're going to talk about, you know, the COVID-19. See, I'll tell you something. Tanisha's age group and below, many of them, for them, ये घर में बैठने बैठ के काम करना, digital में काम करना is normal. But for people like you know who are in the 30s, 40s, forget about us, 30s, 40s and 50s, they are struggling. ये घर में बैठ के कैसे काम करें? So I am noticing कि आदमी लोग काम करते हैं from 3 o'clock, 4 o'clock in the evening. फिर सुबह 3-4 बजे तक काम करते फिर सो जाते हैं बट फॉर तनीषा एंड द रेस्ट ऑफ द पीपल दिस इज नॉर्मल इट इज गोइंग टू बी वेरी नॉर्मल क्योंकि आई फील कि हम लोग जब वापस आएंगे इससे इन द लॉन्ग टर्म वी विल नॉट गो टू ऑफिस अलॉट बिकॉज हम लोग का एक डर हो जाएगा अंदर में कि ऑफिस जाए तो फिर कहाँ से इन्फेक्शन हो जाए पता नहीं है ये डर जब बैठ जाएगा अंदर से सो ऑल दिस थिंग्स वी हैव टू मैनेज एंड सी क्या होगा नहीं राइट मिस्टर सेन यू नो आई वांट टू कंटिन्यू ऑन द वन थिंग यू टच्ड अपॉन यू नो द वर्किंग आवर्स और द स्लीप शेड्यूल दैट दिस जनरेशन फॉलोज इंक्लूडिंग अस आदित्य एंड एवरीबॉडी आई तनीषा हम लोग कब सोते कब उठते कुछ पता नहीं है जब जब नींद आ जाए तब सो जाए You know, it's random completely. And since all the work is, you know, deadline based and you don't necessarily follow how you're going to get it done or when you're going to get it done. You just have to get it done by the deadline. So you're sleeping at 3 or 4 o'clock. So the schedule is completely erratic. And working from home, you know... What I think, Samant. Yes, sir. Abhi hum log jo aage badhte jo dekhenge, deadline will not matter. What will matter is outcome. वो जो काम करते करते जो outcome आएगा that is what is going to matter. अभी तक क्या है अभी तक हम लोग का एक टारगेट होता है ये डेडलाइन में ये खत्म करने का है ये KPI बनता है ये परफॉर्मेंस मेजर हो गया वो चला जाएगा और आगे भी जो होगा we will be looking at outcome. Outcome means
ये सब डेडलाइन मिला के जो एंड रिजल्ट होता है ना, एंड चेंज, इट विल बी ड्रिवन बाय दैट। एंड और एक चीज जो होगा, ये आई डोंट थिंक आई और आई थिंक एटलीस्ट 30-40% ऑफ द पीपल विल वर्क ऑन अ फ्लेक्सिबल वे, यू नो, लाइक आई डू, लाइक अ गिग। अब काम आएगा करेंगे, जिसके पास से काम आएंगे करेंगे, काम नहीं आएगा तो कुछ दूसरा चीज करेंगे, ऐसा होगा। वो जो सुबह 9 बजे ऑफिस जाना है, फैक्ट्री जाना है, फिर शाम को सपोज टू बी 6 o'clock, बट आते आते 9-10 बज जाती है, दैट विल चेंज, दैट विल नॉट स्टे। एंड फॉर तनिषा'स फ्यूचर इन एडमिनिस्ट्रेशन और ये पुलिस डिपार्टमेंट में, दैट इज गोइंग टू बी अ वेरी बिग चैलेंज। Because one of the things that I have also trying to work on is cyber security. अभी तो पुलिस एंड ऑल और फिजिकल सिक्योरिटी का मामला में बहुत ज्यादा ही दे आर वर्किंग ऑन, नो, दैट विल चेंज टू साइबर सिक्योरिटी। ये जो इंटरनेट में एंड ऑल दिस थिंग्स जो यू नो हैकिंग हो रहा है, साइबर का ये तो ऐसा प्रोटेक्शन कैसे हो सकता है। These are some of the trends that I can see, and we are discussing about this in future. Kaise kar sakte hai? So Samant, right? You will decide ki hum kab kaam karenge, kaise kaam karenge. Lekin what will determine all that is outcome kya hona chahiye. Abhi. I'll give you an example of this cyber security. You know Qatar, the state of Qatar. So the World Cup football hone wala tha udhar. Correct? Yeah, 2022. Personally, I'm against that, but please continue. Abhi hoga ki nahi? Hum log, we don't know. But what they have done, pura country mein ek cyber security blanket dal diya. With the dashboard and all, kahan se kya threat aa raha hai, kaun, which country is threatening, which people, which pocket is coming in with threats and all that. They're controlling the situation like that. Abhi, with the COVID, that will become more and more important. So, Tanisha ji, aapne jo IPS to banenge, aap, I know that 100%. It's, thank you. And I'm quite sure you're going to be right up there on top. You might want to also look at cybersecurity as part of the defense mechanism that might be. Okay, just a tip. Guys, can you hear me? Thank you so much, Mr. Sen. Firstly, we have a comment and a question from Ms. Anita ji, and a question to Tanisha from Krishna. Firstly, comment padh leta hun. Anita ji says, and also realizing our Indian values, lifestyle, and mythology are best. If we follow these, we just feel complete and full of life. And training to be myself a good mother, because I never give much time to my daughter, and learning to be happy with very basic thing, the basic things, with a sense of satisfaction and completion. So I guess that's a, you know, that's a great perspective and mindset to have during the COVID lockdown period. And the question to Tanisha was, Krishna ji asked, what are the changes you want to suggest in our school system? Repeat the question. There was some network issue. Krishna ji asked, "What are the changes you want to suggest in our school system?" Not clear. I'll just try once again. What are the changes you want to suggest in our school system? Oh, I mean, understand, because the screen is not showing you. Can you hear me, Anisha? Yes, I can hear you. Okay, yes, the question was from yes. Krishna ji, what are the changes you want to see in the school system now or when going forward? Is that right, Samant? Okay, so the biggest change what I think school students should have is to talk openly about things. Also, school should not only focus on academic part of a student's life. I mean, मुझे ऐसा लगता है कि सिर्फ academic part देखकर they cannot build the
पर्सनैलिटी ऑफ अ स्टूडेंट. आई एम वेरी ग्रेटफुल क्योंकि मेरे जो टीचर्स थे उन लोगों ने मुझे बहुत अलग अलग तरीकों में गाइड किया, ट्रेन किया, एंड देन मुझे बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज मिली, मैंने उन्हें ग्रैब किया. बट हर स्टूडेंट को हर अपॉर्चुनिटी नहीं मिलती और वो बहुत ही कम टाइम, मतलब मेरी तरह बहुत जल्दी अपने मतलब अपने इंटरेस्ट और अपने जो भी उनकी क्वालिटीज है वो उनको नहीं पहचान पाते. सो मुझे ऐसा लगता है कि दे शुड गेट अ लॉट ऑफ अपॉर्चुनिटीज और जिन्हें अपॉर्चुनिटीज मिल रही हैं दे शुड ग्रैब इट, नहीं तो वो किसी और को चली जाएंगी एंड दे विल रिग्रेट. सो बेटर आप उन अपॉर्चुनिटीज को ग्रैब करो जो आपका स्कूल आपके टीचर्स आपको दे रहे हैं. एंड ऑब्वियसली स्कूल में यही इम्प्रूवमेंट कि वो अपने स्टूडेंट्स को बहुत ज्यादा अपॉर्चुनिटीज दें एंड ऑल्सो वो उनको ये बताएं दैट यूथ बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है हमारी सोसाइटी का एंड इंडिया इज अ यंग कंट्री. सो उन लोगों को अपना स्टैंड लेने के लिए बहुत ज्यादा जरूरत है आगे आने की, क्योंकि ऐसे बहुत सारी चीजें होती है जिसपे हम लोग नॉर्मली बात करते हैं यार ये गलत है यार इसके लिए कुछ होना चाहिए, बट बहुत ही रेयर लोग होते हैं जो उसको अपने साथ लेकर आगे आते हैं एंड देन दे स्टैंड अप फॉर इट. सो आई वुड सजेस्ट ऑल द स्टूडेंट्स कि आप रादर देन चेंजिंग समथिंग इन योर स्कूल, ऑल द पीपल रादर देन चेंजिंग समथिंग इन योर स्कूल, you should start working in bringing the change in yourself. And obviously aajkal ke school system mein bahut zyada activities wo log promote karne lage hain, to I mean there is no need of any improvement is term mein, but yes opportunities milne chahiye students ko and they should learn to stand up for any cause or they should come up and take their stance. Right, great, thank you. I guess one thing you said, you know, change, you know, it doesn't have to be so massive. Change apne andar se shuru ho sakti hai. Which goes back to the conversation with Taruna ji and Dr. Gaurav, and also with Akshay Kumaria from Udyam, and also I think with Aseem Thakur. So I guess, you know, everybody, sab log yehi bolte ki jo aapko change dekhna hai duniya mein, and I think Mahatma Gandhi ji ka quote bhi tha, be the change you want to see in the world. तो आई गेस एक ही बार से बड़ा सोचने की जरूरत नहीं, छोटे से शुरुआत करो, अपने से शुरुआत करो. ग्रेट, ओवर टू आदित्य. आई थिंक वी कैन टेक मे बी वन क्वेश्चन फ्रॉम यू एंड वन फाइनल क्वेश्चन फ्रॉम मिस्टर सी. राइट, सो दोस्तों आंधी आया तूफान, क्योंकि बाहर से मेरे को तूफान की बहुत ज्यादा आवाजें आ रही है, लेकिन हम लगे रहेंगे. तो या तनीषा से आखिरी सवाल मेरा तो यही रहेगा कि तनीषा, मैं जनरली जो भी हमारे गेस्ट आते हैं, ऑब्वियसली एवरीवन हैज लाइफ अहेड, बट यू हैव अ लॉट ऑफ लाइफ अहेड लाइक अस, राइट? सो हम यंग जनरेशन से जब भी मैं पूछता हूँ कि करियर एडवाइस, तो आई वुड रादर पुट इट लाइक दिस कि आपकी कौन सी एक करियर एडवाइस है जो आप खुद भी फॉलो करते हो और करते रहोगे, और हमारे जो भी देख रहे हैं स्टूडेंट्स, पेरेंट्स, टीचर्स एंड इवन प्रोफेशनल्स, सबको देना चाहोगे? सबसे बड़ी करियर एडवाइस यही है दैट यू शुड मेंटेन अ बैलेंस इन योर लाइफ. Obviously, हम सबकी पर्सनल लाइफ होती है, हमारी स्कूल लाइफ होती है, एंड हमारी एक वो लाइफ होती है जो हम हमेशा अपनी लाइफ में अचीव करना चाहते हैं. तो उन तीनों में एक बहुत अच्छा बैलेंस होना चाहिए. अगर हमने ये बैलेंस सही टाइम पर अच्छे से बना लिया, देन वी विल बी द हैप्पीएस्ट पर्सन, और हमें बहुत जल्दी वो आउटकम्स मिलेंगे जो हम एक्सपेक्ट करते हैं. एंड ऑल्सो बहुत सारे लोगों से गाइडेंस लो, फॉर एग्जाम्पल मिस्टर सेन, आदित्य सर, there are a lot of people जिनसे आप guidance ले सकते हैं. and अगर आपके दिमाग में एक छोटा सा भी idea आता है then उसको मत अंदर रखो, उसे मत भूलो, and come up with that guidance लो उसके लिए, क्या पता it can bring a very big change. and that's great career advice Tanisha, thank you so much. so guys follow करते हैं सर career advice को, let's maintain a balance. especially मेरे लिए तो बहुत important है, I think वर्क लाइफ बैलेंस मेंटेन करना, मैं ज्यादा ही वर्क करता हूँ आई थिंक. सो या हम भी सीख रहे हैं, आप भी सीखिए, एंड ऑल्सो फाइंड आउट व्हाट योर इंटरेस्ट इज, परस्यू दैट, और जिस चीज के लिए पैशनेट हो वो करो. आई थिंक विच इज व्हाट तनीषा इज डूइंग, दैट्स व्हाई शी इज एबल टू डू सच अ वंडरफुल जॉब एट सच अ यंग एज. सो थैंक यू सो मच तनीषा. मिस्टर सेन, आपका सवाल. आई विल जस्ट रिएक्ट टू व्हाट तनीषा सेड. यू नो द बैलेंस, काम का जो बैलेंस आता है ना, वर्क लाइफ बैलेंस, अजीत ऑल्सो सेड, दो चीज, दो टाइप का काम होता है. एक काम तो जो इंस्ट्रक्शन आता है ये करना है करो,
और दूसरा टाइप ऑफ जो काम आता है वो अंदर से आता है, इट इज ड्रिवन फ्रॉम इनसाइड। तो जब काम विच इज ड्रिवन फ्रॉम इनसाइड, अंदर से जो करने का जो इच्छा होता है, फॉर दैट इट इज अ बैलेंस, दैट इटसेल्फ इज द बैलेंस। एंड द प्रॉब्लम हैपेंस जब इंस्ट्रक्शन दिया जाता है कि ऐसा करो वैसा करो, ऐसा नहीं होने से ठीक नहीं होगा, गलती होगा एंड ऑल दैट, दैट इज द इम्बैलेंस दैट वी हैव। एंड आई कैन टेल यू दैट तनिषा इज बैलेंस्ड बिकॉज अंदर से आ रहे, हर होल थिंग इज कमिंग फ्रॉम इनसाइड। आई जस्ट वांट टू टेल तनिषा वन थिंग, आई विल नॉट आस्क हर अ क्वेश्चन, आई जस्ट टेल हर वन थिंग दैट इफ यू ड्रीम अलोन इट विल बी अ ड्रीम, इट विल रिमेन अ ड्रीम, बट इफ यू ड्रीम टूगेदर विद एवरी वन देन यू कैन मेक इट इंटू अ रियलिटी। So I think she will make it into a real. Thank you, sir. Great. Thank you, Mr. Sen. इस पॉइंट पे आई थिंक वी कैन एंड इट हियर। अभी आदित्य और सोनू अगर कॉल भी ज्वाइन कर लेते, आई डोंट थिंक वी हैव द टाइम टू कंटिन्यू अनफॉर्चुनेटली, बट वील ट्राई टू, यू नो, जब बाहर तूफान नहीं चल रही है, वील ट्राई टू गेट देम बैक ऑन अनदर एपिसोड। तो I'll end this on a comment from Aditya Aman, who says, I am sure everyone would love to agree with Mr. Sen. Sen's comment about work culture and lifestyle in the future. But there are situations which seem unfavorable. A country as big as ours coming out of this COVID-19 crisis would require overtime to compensate the loss in all sectors. We need a more relaxed lifestyle centered to eco-friendly ways, but we are not just at liberty. We are just not at liberty of accessing it at our will. This is going to be more intense than ever. Someone, can I say something on this? Yeah, absolutely. Yeah. So Aditya, first of all, thank you so much for your comment. And my namesake. So I think, yeah, it is going to be intense. Optimism ek aisa tool hai. Hope ek aisa tool hai. Jiske zariye hum bade-bade challenges ko bhi hara sakte hai. So I think... वो रखते हैं अपने पास, और तुम जैसे हम जैसे जवान, यू नो, मिडिल एज एल्डर पीपल, एवरीवन जॉइन देयर हैंड्स टुगेदर। अभी सबसे बढ़िया चीज क्या हो रही है, आपको देखने को भी मिल रहा होगा कि ह्यूमैनिटी फॉर वंस साथ में मिलकर काम कर रही है, जो कि जनरली हमारी टेंडेंसीज नहीं थी पिछले कुछ सालों में। सो आई थिंक दिस सिचुएशन हैज टॉट अस अ लॉट, और ये लर्निंग हम बहुत आगे तक ले जा सकते हैं ह्यूमैनिटी की हेल्प करने में, अपने साथ के जो स्पीशीज है उनको शांति से जीने देने में, अगर हम उनकी हेल्प नहीं कर सकते तो, और एक दूसरे को आगे बढ़ाने में और इस इकोसिस्टम को आगे ले आने के लिए। सो आई डू अंडरस्टैंड दैट, यस, यू आर वेरी राइट, इट विल बी इंटेंस, बट हमारी एज ह्यूमन रेस, आई थिंक आई एम ग्लैड टू टेल दैट आदित्य अमन इज आवर जॉइंट सेक्रेटरी ऑफ द टीम। वाओ वाओ, फिर तो रितवा आई थिंक विल change the ecosystem anyway, तो तुम तो एक बहुत बड़े मिशन का पार्ट हो, आई थिंक। एंड बट आई वांट टू I want to respond to Aditya Aman, not Aditya Bose for the moment. Okay, he is right. He is right. But what is going to happen? There is going to be a काम का redistribution होगा, काम का definition change होगा, हो जाएगा, या industry लोग का जो industry लोग में है, industry owners, या वो माने या ना माने, ये change हो जाएगा. It is going to happen. You cannot stop it. And there's going to be a lot of unemployment, lot. At the same time, there'll be a lot of requirement for people. And there's going to be a gap. Abhi hum log as human beings, we should strive for doing high order thinking. And that is something that is going to take place slowly. But intensity, जो है, आई थिंक द इंडस्ट्री विल ऑल्सो रियलाइज कि अभी हम लोग 9 घंटे के काम करते हैं, ये 9 घंटे काम नहीं कर सकते, इट्स नॉट पॉसिबल, वी हैव टू ब्रिंग इट डाउन 6 hours or 7 hours, बिकॉज इन बिटवीन 6 and 7 hours एंड द नेक्स्ट 6 and 7 hours यू विल नीड 1 to 2 hours टू क्लीन द प्लेस, टू डिसइंफेक्ट इट फॉर द नेक्स्ट बैच टू कम इन। इफ यू डोंट डू दैट, if you don't do that, you're going to have crores of people affected by COVID in India. It's as simple as that.
6-7 घंटे काम करो, 1-2 घंटे एकदम रेस्ट, क्लीन इट, गेट अनदर बैच इन फॉर 6-7 आवर्स, स्टॉप, क्लीन, गेट इट बैक अगेन. मोर पीपल विल बी एम्प्लॉयड, they'll be working for lesser hours, they may get lesser wages, but that doesn't matter. Yeah, we have to fight, and we have to fight together, I think we have to fight, not think. I think we know that we have to fight together. Right. And abhi jo software mein kaam kar rahe, software industry ka itna kuch farak nahi padega, because they can work from anywhere. So that is not too much. But people who are working in factories, and Sonu, what he's doing for them. And I've been in a factory, I've worked in a factory for 2.5 years, I know that. Udhar mein kya shift mein kaam hota hai, and shift is very strictly 8 hours. Those people do not work more than 8 hours. For overtime, they need permission. There's a major problem in getting that permission and all that. So abhi wo jo shift, between shift, there has to be an overlap of cleaning. Abhi sab saaf safai karna hoga. Vaccine niklega, it will take 12 mahine se 18 mahina. But hum log ka bhi world ka population kya hai? 8 billion. So who's going to get the vaccine? Who's not going to get the vaccine? India ka population hai 130 crore. 130 crore aadmi ko vaccine dene mein kitna time lagega? Just think about the practicality. It will take a lot of years. And I don't think anybody will take the risk. So intensity will be there, but balance will automatically come. And Aditya agrees. He says, indeed, Mr. Sen, industry definitely needs to revise its work culture. So yeah, so I think we made it bad. Very frankly, we have made it bad. हम लोग का ये गाड़ी चाहिए, हम लोग का वो जगह पे घूमने जाना चाहिए, ये पहनना, all that sort of things. Right. So yeah, I hope we'll improve. And with this, I think Samant, you want to end it on a high note? I meant essentially high note हो नहीं पाएगा. Mr. Sen का थोड़ा depressing last 1 minute. It's not depressing, it's an opportunity. Reality is often disappointing. To quote Thanos. I'll tell you one thing, guys. This is a major opportunity you're looking at. It's the opportunity of this lifetime and the next lifetime and the lifetime after that. It's up to us to take it and make the best of it. If we think that we're going to go back to what life was before, we are wrong. Define the life like Tanisha is doing. She's defining the future. Samant, this is your chance to define the future. Do it. Yes, absolutely. Yes. Isme koi aur cheez bol bhi nahi sakta. I'll tell you one more thing. Samant, in front of you, it's a blank white sheet of page. Uske upar aap jaise bhi ho painting kar dijiye. Whatever painting you want to do, it will be a masterpiece. Absolutely, आपके सपोर्ट के साथ, यस श्योर. सो विद दैट गाइज, यू नो, फर्स्टली लास्टली तनिषा, एनी क्लोजिंग वर्ड्स फ्रॉम यू बिफोर वी रैप दिस अप? ऑब्वियसली आई वुड लाइक टू एड्रेस द यूथ एंड आई वुड लाइक टू टेल देम दैट गाइज, डू कम अप, डू टेक अ स्टैंड. There is a very big opportunity waiting outside, and just do not let your thoughts be suppressed. Do come up with them and take a stand, and you can be a very big change maker for the entire society and for our country. Great, thank you so much, Tanisha ji. Firstly, Aditya and Mr. Sen, thank you so much for being with us. The audience, everyone, thank you for your questions and your comments and your insights. And Pushkar Das, thank you for acknowledging my wallpaper. Bahut mushkil se mila tha. And of course, most importantly, thank you so much, Tanisha ji, for being with us. Unfortunately, for weather, weather issues ke wajah se, we couldn't speak to Sonu Jaiswal and Aditya Shivhare. Sab log Aditya ho gaya aaj. Aditya Aman, Aditya Bose, Aditya Shivhare.
So but we definitely will try to get them back as soon as possible for another episode. So with that being said, thank you everyone for being with us today. Wash your hands, stay indoors, stay safe. My wishes to you and your families. We'll meet you same time tomorrow, 6 p.m. on Facebook Live. So if you want to, if you don't want to miss our episode, follow the page, post notifications on kar dena, and you'll get notified when we do go live. See you guys. Take care. Bye-bye. Okay, bye. Bye.